ये अस्त्र शस्त्र व्यर्थ मुझ पे मिलने आया, स्वयं मैं तुझसे सुन संदेश है प्रभु राम का। लौटा दे मां सीता को खुद से, नहीं तो शिव का तांडव होगा। रावण के सामने राघव होगा, असुर के कुल के विनाश का कारण साधारण एक मानव होगा। कर्मों की ना कोई भी माफी, याजनाथ की जो आज्ञा होती मैं ही दे देता मृत्यु तुझे। तेरे लिए राम का दूत ही काफी, बात हुए दुष्कर्म तेरे अब सिर पे मृत्यु नाच करेगी। तूने जलाई है पूछ मेरी, इस पूछ से तेरी लंका जलेगी। विनाश काल विपरीत बुद्धि अब होगी तेरी, लंका की शुद्धि तेरे अहंकार का परिणाम ये होगी तेरी। इस धरा से मुक्ति नाम है मेरा हनुमान, तू मरते दम तक याद रखेगा राम के